फिटर डॉपलर, ये नाइडेक का फिटर डॉपलर है। सारी कंपनी का फिटर डॉपलर सिमिलर वर्क करता है, सर में थोड़े बहुत अंतर होते हैं पर सब सिमिलर वर्क करता है। हम नाइडेक का फिटर डॉपलर देखते हैं। ये कुछ मैनुअल नाइडेक का, हाउ टू वर्क मशीन, और ये आपकी वारंटी कार्ड, डॉपलर, बैग, नाइस फैब्रिक फिटर डॉपलर रखने के लिए, ये जेली और ये चार्जर। आइए देखते हैं अब डॉपलर को ये वर्क कैसे करता है। तो सबसे पहले हमें बैटरी खोलना है, और ये बैटरी बर्बाद ना हो देखकर हमने लगाया, ऑन किया, ये हमारा ऑन हो गया डॉपलर। और ये साउंड के लिए ऊपर वाला बटन, और ये साउंड कम करने के लिए ये मेन्यू, और ये कंफर्मेशन। अब जेली लगा के चेक करते हैं पहले। जेली को इस तरह से लगाया जाए। आप इसमें भी लगा सकते हो। साउंड को थोड़ा कम कर लेता है, ये एक पे कर लिया मैंने साउंड। आपको दिख रहा होगा ये डॉपलर यूज़ कैसे करता है। बच्चों के हार्ट बीट सुनने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो ये आप अलार्म होता है, ये मेन्यू, इससे अलार्म सेटअप किया जाता है। और ये ग्राफिक के द्वारा आप देख सकते हो, ये देखो दो मोड है इसमें, ये धीरे धीरे बढ़ता हुआ, और ये कंफर्म सेव करने के लिए डाटा। बाकी आपको अगर चेंज करनी है फिर से तो लीड ऐसी आ जाएगी, दो टाइप की लीड। पावर ऑफ इससे कर दो। चार्जेबल बैटरी है, ईयरफोन यूज़ करने के लिए, स्पेशली सुनने के लिए। चार्जेबल बैटरी है चार्ज करने के लिए। तो आपने देखा ये डॉपलर वर्क कैसे करता है। बच्चों के लिए बेसिकली ये बच्चों के हार्ट बीट सुनने के लिए किया जाता है इसका यूज़। थैंक यू।